अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ अहमद बेक विद अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ खौफनाक खलाई आवाज़ों के बारे में। एक्चुअली हम बात नहीं करने वाले, हम सुनने वाले हैं कुछ खौफनाक खलाई आवाज़ों को जो कि नासा ने जारी कर दी है। सो अगर आप भी सुनना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और मैंने कुछ दिन से वीडियोज़ अपलोड नहीं की है, उसकी जो रीज़न है वो मैं इस वीडियो को लास्ट में बताऊँगा। अगर आप चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख सकते हैं। और तो बस कुछ नहीं है, लेट्स बिगिन। नासा ने निज़ाम शमसी में रिकॉर्ड की गई खलाई आवाज़ें जारी कर दी हैं, जिसे सुनकर लगता है कि तमाम सियारे बहुत गज़बनाक हो रहे हैं। नासा के इन आवाज़ों को जारी करने का मकसद दुनिया में कोई खौफ फैलाना नहीं है। नासा ने तो हैलोवीन के मौके पर इन आवाज़ों को जारी किया है। हैलोवीन अमेरिका में मनाया जाने वाला एक त्यौहार है जिसमें सब लोग डरावने मास्क लगाकर घूमते हैं। नासा ने जो आवाज़ें जारी की है वो असल में रेडियो एमिशन है, जिसे आवाज़ में बदला गया है। नासा का कहना है कि प्लाज्मा में उसकी आवाज़ ऐसी होती है जैसे समंदर पे पड़ गया हो। नासा ने जो दूसरी आवाज़ें जारी की हैं उनमें जहल मश्तरी की आवाज़ें भी शामिल हैं। नासा का कहना है कि जहल की आवाज़ें कैसीनी की मॉनिटर की हुई रेडियो एमिशन से कन्वर्ट की हुई है। सो अगर आप भी सुनना चाहते हैं इन आवाज़ों को तो इस वीडियो को आगे देखते रहें। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।